السلام علیکم ناظرین، پروگرام نیوز ٹاک میں اوہاں کے بھری کار چاہوں تھا۔ ناظرین، سجے ملک میں مہنگائی دے حوالے سان جکا ہے وہاں داں آئے، ہر شے جکا ہے وائے پہ جی وہاں مہنگی تھیندی پہ ونے، حکومت مہنگائی تے ضابطے جو دعواؤں تو کھوڑ کرے پہ پر آنیا تے ہوندے ضابطوں اچھی نہ سکے ہوئے ہیں۔ اج جو کو وفاقی کابینہ جو جلاس تے ہوئے ہیں ان کا پوئے جگہ بریفنگ لینی ہوئی آئے جہ میں یہ بدھائے ہوئے آئے تے پنج جکے اہم شئیوں آئے جہ میں اٹو تھی ہو چاور تھی یا کھنڈ رہے گہ دالیوں انہوں نے جو ہے سبسڈی ڈنی وی یوٹیلٹی اسٹور کے 10 ارب روپیہ ڈنا وا پنجن مہینوں کے لیے، ہر مہینے 2 ارب روپیہ ڈنا وا تھی مان کے سستے اگتے عام واہ پیار شیوں ملی سن۔ پر اتنے سوال یہ تو پیدا تھے تو مہنگائی کے ضابطے جو یہ واحد طریقہ ہے، مہنگائی تھن جہاں بیا سبب ہیں ان سببوں سے کدیں ضابطہ آندو ویندو، جی پیٹرول ہے، گیس ہے، بجلی جا اگ ہیں، مختلف ٹیکس ہیں وہ ودھن تھا، ذخیرہ اندوزی ہے، یہ بیا کھوڑ سبب ہیں، مان کی قوت خرید نہ ہے، مان روزگار نہ ہے، وہ سبب ختم کرنے کے بدرا سبسڈی والوں رستو اختیار کیا ویا ہے حکومت کے طرفان، مختلف شہر سے سبسڈی ڈی ان جو خیال ہے تو ان سے مہنگائی کے ضابطوں ان ضابطوں یا نہ پانچ اج پروگرام میں ان سے گال بول کرسیں۔ بے پاس جی اِسی ڈسوں تو مختلف جگہ پارٹیوں وہ احتجاجی تحریک جو گالیوں کرے رہی ہیں، ان وقت مولانا فضل الرحمان صاحب 23 فیبروری کا حکومت خلاف مختلف ہندن تے مارچ احتجاج جو اعلان کیا ہے، پیپلز پارٹی مارچ میں حکومت خلاف تحریک جو گالیوں کرے پئی، ایئں ہی نواز لیگ وارا بھی تحریک جو گالیوں کن پیا، اج پارلیمنٹ کے باہریاں بھی انہوں نے احتجاج کیا ہے۔ تو اتنے وری سوال یہ تو پیدا تھے جن ایجنڈا ہکڑی ہی ہے مہنگائی مان کے ریلیف فراہم کرنے حکومت کے خلاف کا تحریک، پوئی ہی اپوزیشن جو جگہ پارٹیوں ہیں وہ نیٹ ہکڑی ایجنڈا تے متفق چو نہ پی تھن، وہ ان سے ریلیٹڈ بیا جی معاملہ ہیں جی بلال بھٹو زرداری قومی اسمبلی کے اجلاس میں عمران خان سے تمام گھنی تنقید بھی کئی ہے، خاص طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو جو نالو تبدیل تھن ونے پی ان سے مہنگائی والے معاملے سے اسی گال بول کرسیں۔ اساں سان گڈ ہیں خورشید عباسی صاحب، سینئر صحافی ترجیہ نگار ہیں، کہ تعارف جا محتاج نہ اج ان کے اساں زحمت ڈنی ہے، ڈاکٹر غلام احمد تعیم صاحب پیپلز پارٹی کے اگوان ہیں، سائیں بنی موزوں مہمان جی تمام گھنی مہربانی۔ اب سب کیں پہ ڈسو ہی جو کو وے آؤٹ انہوں نے رستو کڈھیو ہے پی ٹی آئی وارن، چاکان دنن بجلی جا اگ ودھایا، گیس جا اگ ودھایا، پیٹرول جا اگ ودھایا، اتری داں کون تھی، پر جو اٹے جو بحران تھو، اسپیشلی کھنڈ جو بحران تھو، ان سے جکا سجے ملک میں مہنگائی میں بات تھی، مان جو داہوں نکری ہوں، مانو برداشت کرن پیا، پر ہاں شاید وہ برداشت کا گال ودھی ہے، اج ان حل یہ کڈیو ہے یوٹیلٹی اسٹور کے 10 ارب پنجن مہینوں میں، مطلب پر منتھ 2 ارب روپیہ ڈینداسیں، لگے تو ہی فارمولا صحیح ہے؟ ڈسو سائیں گال یہ ہے تو یوٹیلٹی اسٹورس ان جو کردار نہ رہے ہوا، یوٹیلٹی اسٹور چھو ٹھایا ان کر ٹھایا تو مان کے معیاری سستی شی ڈی وجن عام دکاندار کے مقابلے میں، لیکن تم اٹھو تو کرپشن کے کرے کرپشن جن بوڑھو بوڑھو ہے سارے ملک جو ان میں یوٹیلٹی اسٹور بھی نہ بچی سکیا، ان میں تم ڈسو تو باقاعدہ وہ جگہ شیوں سستوں آن وی وکرو تھن دکان سے مارکیٹن سے وڈے پیمانے کی کرپشن ہے، دکھ یہ تو تھے تو وہ حکومت جگہ کرپشن کے خلاف نعرہ ہونی آئی، وہ حکومت جگہ اقتصادی معاملہ ٹھیک کرنے لائے نعرہ ہونی آئی، انہیں بنی میں بری طرح سے ناکام ہوئی ہے، تین کرے یہ چون تو بھائی کرپشن ختم تھی، کرپشن کے سجے نالوں تو وٹھن تھا پیا پر ان کرپشن سے قابو نہ پائے سکان، کرپشن وہ عروج سے پہ ہلے جن مثال تا ان میں وٹھی سکو تھا یوٹیلٹی اسٹور کی تعلق گال کئی پہلی گال یہ ہے تو جس تا بنیادی طور پہ شیوں سستوں نہ کرو ریٹ ہیں اگر ان تک چیک بیلنس نہ کرو یا جی پرائز لسٹوں ان کے تم پابند نہ کرو دکاندار کے تو لگائن چیک بیلنس نہ کرو تیس تک یہ رکو ایک 12 جن 50 کروڑ جن ان سے کو مسئلہ حل کون تھو، یہ تو یہ خبر نہ پہ گال کاڑے ہلی ہوئی یہ پیسہ کاڑے ویا، تجے کرے اصل جگہ بنیادی گال ہے تو جی معاملہ جن سے گورنمنٹ کے توجہ دین کھپے ان سے گورنمنٹ توجہ نہ ڈنو ہے، ڈسو نا جی پیٹرول کی قیمت ودے تھی، گیس کی قیمت ودے تھی تو آٹومیٹیکلی جو یعنی تمام جی ضرورت شیوں قیمت ودی ویڈیو، یہ تو عام تھیوری ہے، ہر کو عام مانو سمجھے تو گال کے اقتصادی ماہر ہیں وہ تو لازمی طور پہ حکومت کے لازمی طور سمجھنا کھپے، پر عام سیدھو سیدھو مانو بھی ان شے کی سمجھے تو بھائی ان شے کی قیمت میں اضافہ تھن سے عام شے 10 روپے تو کرایہ ودی تھا ونجن گھڑی شے تھن تھو، ہاں جی ان تے گورنمنٹ توجہ نتھی دے ان تے قابو نہ پائے سکی ہے یا گورنمنٹ جی یاد نہ ہلی یا ہے پنجو ٹائم پاس تھا کن، تین کرے ان وقت جو عام مانو ہے وہ محسوس کرے تو ایکڑا ہوندا ہے اساسی مخالفت جتنا بلال بھٹے صاحب جو گال کئی یا بیا مسلم لیگ نون تھی وئی ان جا مخالف جے میں وہ ٹھیک ہے مخالف میں گالوں کندا، پر جو عام جو سادو مانو ہے جن کو سیاست سے واسطو کنے وہ چاہے تو مکھے بن وقت کی مانی جگہ میں صحیح انداز کھائی سکاں
मां पंहिंजा ॿार पढ़ाए सघां ऐं मां मूवमेंट करे सघां कंहिं हद ताईं, उहे इहे शयूं बिल्कुलु हाणे यानी ख़्वाबु थी वियूं माण्हुनि जे लाइ ऐं एॾी यानी क़ीमतूं वधियूं आहिनि चंद ॾींहंनि में ऐं जेका वरी तव्हां इहो ध्यान में चयो चवंदा क़ीमतूं वधंदियूं आहिनि त वरी घटिबियूं न आहिनि कॾहिं बि इहो तव्हां भली तव्हां केॾो बि कोशिशि कयो उहो हिकिड़ो मामिलो हली पवंदो आहे पोइ उनखे वरी कंट्रोल करणु ॾाढो ॾुखियो हूंदो आहे। जेका गवर्नमेंट पहिरियों अघनि ते क़ाबू नथी करे सघे उहा जेके वधियल अघनि खे कीअं क़ाबू करे सघंदी, त हिकु वॾी अफ़सोसनाक सूरत आहे। मां सम्झां थो त इन मां को फ़ाइदो कोन पहुचंदो। जेको यूटिलिटी स्टोर जेको अनाउंस कयो आहे इहो हिकिड़ो माण्हुनि खे बेवकूफ़ बणाइणो आहे ऐं हिकिड़ो आरज़ी सहारो आहे, इहो इहो हली कोन थो सघे, मुल्क ईअं न हलंदा आहिनि। तंहिं करे हिनखे मुस्तक़िल तौर ते करिणो पवंदो। जेको जेका मां सम्झां थो त हिन में तरीक़े साहिब जी हुकूमत बुरी तरह नाकाम वई आहे। अच्छा डॉक्टर साहिबु, अव्हां कीअं पियो ॾिसो, ज़ाहिर आहे अव्हांजी पार्टी आहे, अपोज़िशन जूं ॿियूं पार्टियूं आहिनि, त माण्हू उन्हनि खां बि इहे सवाल कंदा त बयाननि जी हथियनि त ठीकु आहे जलसा प्रेस कॉन्फ्रेंसूं, पर जेका अपोज़िशन जूं पार्टियूं आहिनि जेके बि आहिनि उन्हनि बि ईअं थो लॻे ॼण माण्हुनि खे हुकूमत जे रहम करम ते छॾे ॾिनो आहे। हीअ बयानात ठीकु आहिनि मार्च में फेबरवरी में तहरीक हलंदी, अपोज़िशन पाण मुतफ़िक़ न हुआ, तहरीक केतिरी जटादार हूंदी। सो अवां वटि छा वे आउट आहे माण्हुनि खे रिलीफ़ जे हवाले सां या हुकूमत खे टफ टाइम ॾियण जे हवाले सां? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी हफ़्तो अॻु में कराची में जॾहिं अर्बन फॉरेस्ट जो इफ़्तिताह कयो पियो, उते हुन ऐलान अॻु में ई करे छॾियो त मार्च खां असां तहरीक स्टार्ट कंदासीं। ऐं जीअं तव्हां चयो त फज़ल रहमान साहब बि 23 फेबरवरी खां स्टार्ट था कनि। मसिलो इहो आहे त हिन हुकूमत वटि न को फॉर्मुला आहे न को हुन रोड मैप आहे। हुन वटि सिर्फ़ु हाणे तव्हां ॾिसो बोहरान, काफ़ी जेके बोहरान आहिनि उहे त हुनजे हथ जा बोहरान, जीअं खंड जो बोहरान आहे उहो हुननि जहांगीर तरीन खे फ़ाइदो ॾियण लाइ हिकिड़ो बोहरान कुझु ॾींहं लाइ आयो ऐं हाइप पहिरीं थी वई क़ीमत जो जेको पैसा कढणा तरीन साहब खे इलेक्शन में जेके ख़र्च कयईं उहे थी विया। उन खां पोइ इकॉनॉमी खे जेको आहे कंट्रोल करण जो बि हुन वटि को अहिड़ो रस्तो कोन्हे ऐं उन्हनि जी माना जेका इकॉनॉमी आहे उहा आननि खां मुर्गियुनि खां शुरू थी थिए, वरी हाणे त अॼुकल्ह ॿुधो आहे त शायदि कोई चर्स जी फैक्ट्री हणण लाइ बि चवनि था पिया, त हुननि वटि को माना हिकिड़ो प्रॉपर प्लान आहे न। उन लाइ पीपल्स पार्टी ऐं अपोज़िशन जूं ॿियूं पार्टियूं जेके आहिनि उहे हाणे मुतहरक थियनि थियूं पियूं ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु हमेशह असेंबली जे फोरम ते ऐं ॿाहिरि बि हुकूमत खे हमेशह टाइम ॾींदो आयो आहे त जमहूरियत तरीक़े सां हुननि खे टाइम मिले, पर हुकूमत खां कोन थो हले पियो। PTI जी गवर्नमेंट जेका आहे उहा कंप्लीटली फेल थी वई आहे, हर शोबे में फेल थी आहे। इहो न त इकॉनॉमी में, हाणे तव्हां ॾिसो त टेररिज़म में, हर शोबे में फेल आहे। न त पोइ अपोज़िशन जी पार्टियुनि जो बि हिते रोल हुजणु खपनि, छा उहो सिर्फ़ु बयाननि जी हद ताईं हूंदो या उहे वाक़ई को टफ़ टाइम ॾींदा हुकूमत खे? तव्हां ॾिसो त अपोज़िशन जूं पार्टीज़ जेके आहिनि, तव्हां कुझु अरसो अॻु में मौलाना साहबु एहतजाज कयो, उन खां पोइ बिलावल साहबु हिकिड़ो 27 डिसंबर ते जलसो कयो ऐं हू टाइम था हू चवनि था त जमहूरी हुकूमत आहे उनखे जमहूरी तरीक़े सां हलणु, पर हू हुकूमत जीअं उहो ज़रदारी साहबु चयो त हे पंहिंजो पाण खे पाण केराईंदा ऐं हाणे उहो वक़्तु अची वियो आहे। हाणे इनशाला ताला मार्च में तव्हां ॾिसंदो सॼियूं पार्टीज़ इकट्ठियूं थियनि थियूं ऐं शायदि हाणे कुझु अरसे में शायदि APC बि थियण वारी आहे ऐं मुंहिंजे ख़्याल में त हाणे गॾिजी हिकिड़ो लायमल थींदो ऐं उन सां हुकूमत एजेंडा त हिकिड़ी आहे पर अपोज़िशन मुतफ़िक़ कोन्हे। छाकाणि त मौलाना फज़ल रहमान जो बयान वांजी नज़र में हुननि चयो त बाज़ाबता ऐं दावत कंहिं बि पीपल्स पार्टी हुजे नवाज़ लीग खे न ॾींदुसि, पाण अची शामिल थियनि, असल में मतिलबु हुननि खे ट्रस्ट न रहियो आहे। जेको माज़ी में सोलो फ्लाइट जी हर कंहिंखे जीअं लास्ट टाइम मौलाना साहबु कयो त उनमहिल बिलावल साहबु हुननि खे चयो त तव्हां दिस इज़ नॉट टाइम फॉर यू टू गो फॉर प्रोटेस्ट, पर उहे तॾहिं बि विया ऐं उन्हनि खे माना एतिरो न मिलियो। त सभई जॾहिं पार्टीज़ जॾहिं गॾु न थींदियूं तेसिताईं कुझु कोन थींदो। सही, तव्हांखे साईं हाणे लॻे थो थी वरी गरबा आहिनि एजेंडा त छाकाणि त अॼु नवाज़ लीग वारा अकेला बीठा पार्लियामेंट हाउस ॿाहिरियां, उते पीपल्स पार्टी वारा नज़र कोन आया। इहे टिनी पार्टियुनि अलॻि अलॻि सां तहरीक जो ॻाल्हियुनि जो ऐलान त कया आहिनि त असीं हलाईंदासीं, पर किथे अच्छा इते वरी मुंहिंजे ज़हन में ॿियो बि सवाल आहे, कुझु माण्हुनि इहो बि ख़्याल आहे त अपोज़िशन पाण इहो चाहे थी त मतिलबु महांगाई आहे अहिड़ी सूरत हाल ठहे ऐं असीं चुप हुजूं, जीअं ईंदड़ इलेक्शन में अपोज़िशन खे ज़ाहिर फ़ाइदो थींदो ऐं हुकूमत नाकाम थींदी, त अपोज़िशन घणे भाङे असांखे रुगो बयान ॾिए थी बाक़ी ख़ामोश आहे। ॾिसो साईं, बुनियादी ॻाल्हि इहा आहे त पाकिस्तान में सियासत माण्हू नज़रिया ख़तमु थी विया आहिनि। नज़रिया हूंदा आहिनि त उन ते इश्तिहार बि थींदा आहिनि, सुठा बि लॻंदा आहिनि ऐं ख़बर पवंदी आहे त कहिड़ी पार्टी छा थी चाहे। तव्हां या मां या आम माण्हू सोचींदो मां कंहिंमें शामिलु थियां, पंहिंजे नज़र जी चॉइस हुन वटि हूंदी, उहे ई थियूं। हाणे असां वटि पार्टियूं हलनि थियूं शख़्सियत जी बुनियाद ते, पोइ सभ खां पहिरियों असां शख़्सियतूं ठाहींदा आहियूं पाण ई कारकुननि जे ज़रिए, नारा हणी हिकिड़ी शख़्सियत तव्हां ठाहे हिकिड़ो बुत ठाहे छॾियो, पोइ वरी तव्हां उनजी पूॼा कयो, पार्टियुनि जी पूॼा कयो, उन हिसाब सां उनजो मुंड ते हलो जीअं उहो थिए, पूरो सिस्टम तव्हांजो जेको आहे हाणे शख़्सियत परस्ती ते इन ते हले पियो। त हाणे इहो हिकिड़ी वॾी हिकिड़ी जेका असां मां सघां बुनियादी तौर ते जेका असांजी सियासत में जेका गड़बड़ आहे उहा नंबर वन इहा गड़बड़ आहे। हाणे उन्हीअ जे करे जेको आहे थिए छा थो त हर को पंहिंजी ॻाल्हि थो करे
हर को चाहे तो मुख्य गौर साहब बुधे मुझी पार्टी मुझी जगह शख्सियत उनके ओबे करे उनके जो कायल थे उनके सपोर्ट करे ये जड़ा थंदा सुठा जुमला वेड़ ये तारसो टीवी चैनल के प्रोग्राम थंदा बड़ी था पने के धक थाने चीखो पुकार सब तैयारी कर था जन तो ये जगह शयूर ये मास जैसे नजरात नहीं दा सियासत है जैसे ये ता यो कदम रखो तो इन किस्म का उम्मीद रखी सके थी तो भाई के उसूलन से जाबतन से सियासी पार्टी गड थी या जिदोजहद क्यों जमा नौ सत्तर जगह तारीख हली हुई वहाँ भी सिर्फ भुट्टे साहब के खिलाफ हली उन्हें हटाण ये बेसमो ही हो उन को मकसद को हो को नजरियो को भाई पोछा तो भुट्टे साहब वाले का मुल्क में अंदर जो शख्सियत आई उन तो मामला खराब पे थन तेरे कर ये जो शूँ फजल माई तक ई पा पे चो तो भाई इन के चवण से मतलब पे मुस्लिम नून उन्होंने पहले पीस पार्टी अप्रोच कई आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कर वरी मुस्लिम नून उन्होंने भाई आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कर उन्हें अनाउंस कई उन्हीं बुनियाद से खबर पी तो उन्हें पा शामिल को कें पोचे वही जो तरीक हली सब खुश थे वाह वाह अस अचू था एक दफो चक्कर लगाया स्टेज से हाँ ये जो शूँ आन ये जाहिर है कि नजरियात की कमी के सबब इन शन थन पी लाजमी तचो तरीके साफ थे ये जो धरणों लगो उन रुगो धमालू नाच गाना यानी जो तंदिया जुमला इन शूँ ये शास्त्र में मिलती तो जो आम कारकुन जो वो भी तक सही नहीं मिलो उन में भी नफरत इन शी थी वन ते जो समझ वही गाल बुरी है सियासत जैसे करसतदान एक बे के डा था जन हर को पाँचा नंबर बढ़ाने के लिए वो जो अस सिस्टम जो है जो इकदार में आने तो या जैसे आम लफ्ज में इस्टेब्लिशमेंट चूं था तो भाई उनके पैं तरफ कायल कर उनके मुतमिन कर ये जो शी बुराई है सियासत में हिं क्यों तीम साहब तो ये जो जाहिर है एजेंडा तो है महंगाई उन तो सब पार्टियों गड भी या वो ये तो सोलो फ्लाइट वो कम पीपल्स पार्टी पाँ लेखे पी जलसा कंदा जाहिर जलसन करण से तो जैसे महंगाई जब्तो अचे पार्टी जो तालुका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डे वन का जैसे हुकूमत ठही है अपोजिशन है तदें का कोशिश में लगी पी अपोजिशन एक पेज थी अचे उनमें नवाज लीग ए मौलाना साहब उन हुकूमत अमली ऑब्वियसली आइडियोलॉजी सभी जो डिफरेंट आइडियोलॉजिकली तो कोई अची तदें यो थे तो पर पार्टीज के बन पार्टीज के स्पेशली नून लीग ए मुस्लिम मौलाना साहब के सोचण घुर्ज सोलो फ्लाइट का बेहतर आ तो मूँ एक प्लेटफॉर्म से अचे उनके खिलाफ तहरीक हल हाँ इनशाला मुख्य उम्मीद आ जैसे मार्च में बिलावल भुट्टो साहब तहरीक हल्दा तो बी भी अपोजिशन की पार्टी असा साथ दी पर इतने वे यो भी चुपन हाँ मरियम साहिबा के बाहर वन की इजाजत न पी मिले इन कर नवाज लीग वा हुकूमत के प्रेशराइज पा कन अवयादत ऑलरेडी केसिस वही जैसे उतने थोड़ा रिलीफ मिली हो तो शायद अवरी महंगाई वगैरह विसरी वे असादत जैसे जेल में हुई तरह भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बाहर जलसा कन पाया हुकूमत के खिलाफ गालन पाया हिंसर जैसे आसिफ तकरीबन छह छह महीना जेल में रखने का जैसे उनके कोई केस साबित है कोई भी एलिगेशन जी उन्हें नया कोई साबित न थो जैसे जमानत से बाहर हाँ भी बिलावल भुट्टो साहब गालन था पा मरियम नवाज जो ट्विटर वो बंद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बीबी बख्तावर बीबी आसफा वो ओपनली गालन था तो अस पीपल्स पार्टी से डील या उनको माना ढील जो इल्जाम तो कोई भी कौन धोनी सके तो जो तो ओपनली गालन था पा हाँ तो रिसेंटली दिखो ढील हो जाए हाँ बिलावल भुट्टो के बड़ी अग में नैब नोटिस किया वो जैसे भी हुकूमत के खिलाफ उनकी पॉलिसीज के खिलाफ बैंक आवाम के हक में गाला तेरे नैब नोटिस मोकले छींद जैसे नोटिस था अचन जैसे उनकी कारवाई थी तो मतलब पीपल्स पार्टी खामोश थी मरियम जो ट्विटर चो था जैसे पीपल्स पार्टी शहादत का खामोश को थे तो नैब ये तो नड़ी गाल पीपल्स पार्टी उनके फेस हमेशा तो जी तहरीक जो मार्च जो जिक्र हुआ सिंध तई महदूद होंगी सजे मुल्क तई होंगी या वो जलसाई थी मार्च साहब जो मार्च जो ऐलान किया वो पूरे पाकिस्तान ट्रेन मार्च तो सिंध में भी थी जो महंगाई है वो सिर्फ सिंध के अवाम लाए तो ना सजे पाकिस्तान के अवाम के इफेक्ट किया हाँ पीपल्स पार्टी के कारकुन के अलावा गरीब मानू पान निकरंदा हाँ छोजो तार गरीब जी साई चो तो हाँ गरीब पान से निकरदो छोजो इफेक्ट डायरेक्ट गरीब से अटो दाल खंड ये शूँ जो ये गरीब के लिए डायरेक्टली हो चलो अस ब्रेक वूँ ब्रेक का पा गाइंदी बिहार भी खोड़ मामला पे असें नजर आयो तो जो मुख्तलिफ़ एस एस पी हुआ वो सूबाई वजीर रिपोर्टू पे हाँ कुछ वो एस एस पी जो उ
आई जी सिंध से भी इल्ज़ाम हणन पिया सिंध के हवाले से यो भी इंतहाई अहम केस है बया कुछ केस भी आहन मामला भी उन्होंने भी गालबोल कंदासी नाज़रीन वठूं था मुख्तसर ब्रेक जी नजर ब्रेक का पो एक बीहर अवे भलीकार चूं था। अच्छा भाई साहब अवान जो माशाला एडो तजर्बो आ जर्नलिज्म में अवान अल केतर हुकूमतू इंदे वेंदे डिठी होंद जैसे असर का हुकूमत इकदार में इंदी है तो पे महीने बे का ये गाल भी हलन शुरू थी हुकूमत वही या हि वजीर आजम वो इमरान खान साहब के लिए भी हाँ ये खबरू जो तेजी से वन पे भाई खान साहब तो वही वे पे पर उनकी हुकूमत भी वे पी उन इतिहादन की नाराजगियों एक परचन पाया बे ढी रुसन पाया पांजा वजीर एक बे के खिलाफ बयान पा दियन शामिन कुरैशी से शीरी मजारी साहब तनकीद पे कर फवाद चौधरी सीएम पंजाब से पो करे थी जो कुछ थे पो कि वाकई सूरत हाल उन तरफ वे पी जो ही भी हुकूमत शायद वन वाली है जी अफवाह हलन पाया होंगी फितरी तौर पर बाकायद हुकूमत ठहन अस मूँ चाहिए भाई तर्जी भाई तर्जी मे जैसे बारे में मालूम न हो हाँ अल पर जैसे बारे खबर हो भाई ये पे आयो कि आयो कि मैं तर्जा करें मतलब यह गाल बड़ी बड़ी बदकिस्मती है इन माहौल में तुम दिखो जमानो अड़ो तो घुरा चंदा एम एन एस के एम पी एस के बाबा जेल में वो या वजारत वजीर थी और केर बदनसीब चंद वजीर न थिया चंद बाबा जेल में वजीर तो थिया संभाल हिसाब से हल्दा ये आम शूँ हाँ जगह तरीके साहब की जो गवर्नमेंट है उन्हीं में ऐसो हाँ तो घणियों गाल ओपन थोड़ो जमानो हों सस की खबर न पवी तो भाई अलह थे अलो वो मूँ तर्जा कह तो इनो हि सबब हो सबब हाँ तो हाँ खबर पी तो भाई हि मूँ जो आयो कि कड़े रूट से आयो आई गाल ओपन थी वे खास तौर पर मीडिया तमाम अगत निकली खास तौर सोशल मीडिया तो वही तबाही मचा छी अड़न केसन में उन देरी को थे ये जो शूँ इन में लगे तो हाँ जो तुम सवाल किया वो हाँ अस लगे तो जो उ पार्टियों उ मू जिनके हवाले वो एज ए तोहफन तोहफे के तौर पर टीम तक सनी मुशरफ की टीम वी आ उन अंदाज थे पे मू किथों आयो कि आयो इत कें पहतो तो ये जो शूं इन अंदाज थे तो भाई गवर्नमेंट गवर्नमेंट कि ठही वो सागा मू हाँ ऐसा था तो भाई किथे कावड़ियल किथे की किथे अख्तियार अदावत कें ठपी सॉरी इतने वे टाइम अस हों यहाँ हुकूमत जो वेंदी तुझे काज रीजन होंदा हों जो तहरीक बहरीक जो गाल उनके नतीजे में वेंदी या अड़ो कुछ बो कुछ वो जो इनके नेट चवंदा या हुकूमत वेंदी या ये भी गाल इनहाउस तब्दीली इंदी खान साहब या ज्यादातर छो तो वक्त घट थो इनहाउस तब्दीली फोर इलेक्शन मुल्क जो इदारा कौमी असेंबली आने हलो भी है वरी मे सुो पैगाम दियणो आ तो भाई प्रैक्टिस भी कई तजुर्बो भी किया वाइंडअप कर कें तरीके सुठे नमूने से जन तजुर्बो के ट्रस्ट कौर वक्त में सिलसिलो पे दिन का वही ट्रस्ट कर मेरिट तो है कान हाँ भला एडो नुकसान जो थो है एडी तबाही थी मुल्क घड़ो पे हल बजाय तरक्की करे घो पे हलो इन उन् मूँ कें सदा दी कौ वो मूँ केर वी आया उनबिलिटी हुई ये जो शूँ ढो खतरनाक मैं समझा तो हाँ तो आम या गाल हले पी ती प्राइवेट महफिल में वेहो कचहरी में वेहो ऐसो मूँ तबसरा क्या खतरनाक तबसरा मूँ क्या कहते आखिर यो अंजाम मुल्क काडे पे वे अस पे किथे आया हाँ हाँ किथे आयो ये शूँ जो हाँ इन में अंदाव थे तो जो मामला केतरे मीडिया हाउसेस इल्ज़ाम तो कहीं सपोर्ट तो करे को कहीं सपोर्ट तो करे कोई न्यूट्रल आ कोई ये शूँ खुद गवर्नमेंट तरफा भी रही रही मुख्तलिफ हवाले से हाँ तो उनके ऐसो ना उ मूँ जो सजो तारीफ कदा मुझे गवर्नमेंट की या प्राइम मिनिस्टर की अज यू टर्न भी बिठा गजर शुरू ये वरी तर मूँ घुरा था हाँ शौकत अजीज ना आयो बहर ये जो मूँ ठीक था अचन था या आरी तो घुरा वे तो समझा वा माहिर उसे तो कर ये गाल समझा तो मुल्क ये न हलता ओरिजिनलिटी पैदा कई वे एक सियासतदान एक सियासी पार्टी कड़ो नजर रखे थी उनके मौको दिनों वे तो आम मू उन कुछ चई तो सके हाँ मिसाल तरीके साहब के बारे में जल्दी विरायत कायम थी मूँ
एडी जल्दी में राय न करे प्रिंसिपल के खिलाफ थी न नून के खिलाफ थी न केबी पार्टी के खिलाफ थी इवन माशाल्लाह की गवर्नमेंट में भी एडी राय फौरन तब्दील थी जगह हाने तब्दील थिया साल डेढ़ महीने के अंदर तो भाई थे छापियो सही करे मो अंदा यो थे पियो तो शायद इन सेटअप जो खुदा ने छण वारो आ इन लगे तो सही शेन में सही शेन मिलाई दो न करियो तो ता अंदा थी तो हाल तो उन तरह तो अच्छा जी थेम साहब ही 9 साल ने शुरू ही कोन थियो तो बिलावल भुट्टे जरदारी साहब जी भी यो बयान हो बे अपोजिशन जे लीडर विचंदा दी 2020 जो का इलेक्शन जो साल आए तो पूछा सुरुताल इलेक्शन ना विंदी या वही सवाल द वडो यो हा ने ताजो इलेक्शन थिया 2 साल भी कोन थिया या इन हाउस तब्दीली इंदी है को नो वजीर आजम इंदो मन बई पॉसिबिलिटीज आन नई नो वजीर आजम भी अची सके दो छो जो हनन जा पांजा जेके मेंबर्स हन पीटीआई जा एमएनएस हन सही उए पाण जेके हन उए पाणन का नाराज हन ए उनन जी वजह ये पाण ही हन जेके हनन जा कूड ए हनन जो जेके वादा हनन عوام सा क्या पांजे इत्तहादन सा क्या पांजे एमएनएस एमपीएस सा क्या उए हनन सा राजी ना हन त हनन जो पांजे ही माना घरो ही हनन के पाण के लगंदी तो मतलब वो ही घणो ही थिनो तो इन हाउस तब्दीली बनाता वजीर आजम चांसेस आइन घणा वो ही अंत इन हाउस तब्दीली थे खान साहब के पांजा ही जेके सिपाही अन वो केरा तो ये चदान मीरन के मीरन के घरो खान साहब के घरो ही लगन तो एड़ा के इंडिकेशंस होंदा न के वो नजर इन सेम तो ता अगर जने पीटीआई वाले एमएनएस सा ऑफ एयर मिलंदो एन सा जरे ता गालाइंदो तो पाणी ता के बुधाइंदा तो हो केतरा अंदरो फटेलन और जने कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वणन था पया तो पांजे عوام के मुंह देखाण जड़ना है छो जो जेके वादा करे आया हुआ वो मना पुछा एकड़े फर्द जे चेन थण सा चाही जेके भी मसला हन वक्त पाकिस्तान जे ले आहन परदे कर्जन में बात थे पई शयो महंगियो थन पियो मानन जे दाव ये सब शयो खत्म थी नयो एकड़े मानु जे होजन सा ती मसला ना हन तो उन जे पुछा त पॉलिसी हन मसलो यो त عوام ओई रहंदा चाहे पॉलिटिशियंस भी ओई रहंदान मेन हुंदी लीडरशिप लीडरशिप खान साहब की जी लीडरशिप आ पे आसिफ जरदारी साहब उनके चो त अचो तो मीसा के मईशत था क्यों वो उन चो उन खबर हुई तो ये नाइल नालायक को मईशत हल्दी उन्होंने चो तो जैसे मीसा के मईशत कदे तो मुल्क कुछ हले पर उनठो तो उन माना एक आकड़ उनकी गर्दन में सरियो हो जो हाँ तई भी अथस तो वो कैसा वेहण लाए कैसा डायलॉग कर तैयार ही ना जैसे वो कैसा गाल्दा न वेहंदा न जैसे को शो मू न सॉल्व कर कलेक्टिव जेका होंगी ट्राई वह माना सही होंगी तो वह खान साहब में आए न फ्लैक्सिबिलिटी जेका मेन शे मू में होंगी तदें ही सिस्टम हल्द तो खान मेन जो कॉज इन मल सजी जड़ है जी इन तबाही की वह खान साहब की अकड़ उनके वन अवान लगे तो जो ये गाल तो मुख्य जैसे का शोर आन मुशरफ के दिखो चवंदा ये वो तो माना पाकिस्तान में सब सूरत बेहतर थी मुशरफ भी वो घना आया बिहार मुशरफ वो उन्होंने कुछ सही सफर हलो वरी बेहतरी की तरफ तो मतलब खुर्शीद साहब हि जी तारीख है पाकिस्तान की कें वजीर आजम मुद्दत पूरी न कई ही उन तरफ पीपल्स पार्टी दौर में जाहिर आ गिलानी साहब के वो परवेज अशरफ साहब आया या वो नवाज शरीफ के दौर में भी शाहिद खाकान अची हाँ भी जैसे वही खान साहब वे को भी अची वो यह रिवायत भी तो बेहतर को हुकूमत मुद्दत पूरी करे थी पर को वजीर आजम मुद्दत पूरी को करें यो जाहिर है तो इतों की सियासत से यह वेदन है पहले का ही शुरू का ही तो जे इन शन तो मुदत पूरी को एक तो इनकी पा में वो ना है शासी तौर से तो भाई जैसे को इलेक्शन खटे आयो उनके तुम हुकूमत कर दियो उन तैमेरी किस्म की जो सो हिजब इख्तिलाफ जो किरदार अदा किया मामला ठीक थन अगत वन वो थे को उन में जो सो जो बी कौतू जैसे अस गैर सियासी कौतू खी चूँ उन मुदाखलत कर मौको पैदा थे तो ये शूँ थन थी असर वही गाल समझा सासस आए थे असा इदारा जो तो तबाह थ चुका हथौड़ी जहाँ तबाह क्या वह या नालन के नतीजे में उदारा तबाह थी हाँ तो नंबर मिसाल ट्रांसपोर्ट जो मिसाल वो तो एक बस जो मिसाल मंदिर को हले थी टावर ती पी रुपया किराया उन तो उनके जो तरी तौर से माहदो आ या जो रूट जो है मंदिर का टावर हाँ छो थे वो अच्छे मंदिर में वही रोक वो तो यूटर्न था जन वे वापस यूटर्न में मशहूर थे ना जो जो हर कोई यूटर्न तो करे फायदो भी वठे तो हाँ जो एक मू मुसाफिर 50 रुपया दे इन वास्ते दे तो मैं यह बस वी टावर ते लहदस नहीं खबर पई तो बस तो वापस थी वही को बहानो करे भाई इंजन खराब थी पे हवा घट थी वह फलान पे जो बस सारी अस वही हाँ वो वो वरी बी बस पकड़े 50 रुपया दे उनके वो टावर से वे हाँ ये चालाकियों ये जो इन किस्म मामला इन जैसे इदारा ही खामोश तुम ट्रांसपोर्ट जो इदारो आ खामोश आ को भाई ये थे पो आम मूसा
वेदन कड़ी भी थे इतो नडो मिसाल पर तकरीबन हर इदारे सूरत हाल जिकरे आईजी सिंध जो असी मामलो वठौं एकड़े पासे आईजी सिंधा भी पासे सडी हुकूमत आ डेढ़ बिन महीनन खां यो हले पियो पंज अठ नाला पंज नाला अची विया वजीर आजम सां मुलाकातूं खत पर वो पंजाब में वाकई चार चार आईजी केपीके में इस्लामाबाद में फोन अटे न कई स्वाती साहब जी आईजी गायब हिते कोन पियो थे हाँ वरी वो वही गाल ये थे एस एस पी जो आईजी के इल्ज़ाम पे हणन ही करप्ट आए तेल चोरी मुलविस किथे ॾिसो त एस एस पी वजीर के इल्ज़ाम पे हणन ही पथारीदार ही असान इदारे की सूरत हाल है जै इदारे में सियासत इन्वॉल्व थी पुलिस जियासत थी वही हाँ ना हाँ उनके वे ऑर्गनइज में हल तेन चाहे तो अड़ी गाल आई जी जो ट्रांसफर थी तो खिदमत करनी है ना एज आई जी भले सिंध में हो पंजाब में हो बलोचिस्तान किथे भी हो भाई सर्विस कर वो मानू छो तो उन्हें दटी के बता भाई मैं बयान तो मैं आसानी से जाने वाला नहीं हूं सुना है एकड़ो मतलब ये शी मुलाजम थी अच्छा हां ने इनन शेर में यो तो पहरो हर को महसूस करे असा महसूस के बात बाबा ये पुलिस के शासी के इस्तेमाल के पने उनके पंज अंदाज सा ए जेके ता जिला उते फरमाइश प्रोग्राम के एसपी वठान डीएसपी वठान को कहजे एमएनए जे जवान को एमपी जे कोटा एसएचओ भी कोटा में सब हाँ उ उन से बदलन उ आम मानू को आम मानू छाए पर प्रैक्टिस बिठी होंगी तो तभी तो बिन महीने एफ आर कटे छा मन एफ आर कटने मतलब यो तो मत इन्वॉल्व थे तीन वकील कर टाइम कटो कोर्ट में वो उतो वो माना कटे आम मानू जे करे वने के सही कोशिश वा कंदे दिसो कंजी का बकरी चोरी थी वही को मेह चोरी थी वही को मोटरसाइकिल वो या कार त उने रोकिंदा पर ता बिन जो जड़ो थे ता जो या ता को रो मामलो थे नडन शिकार एकड़ मो यादा शिकारपुर में एक मोटरसाइकिल स्टैंड ते पार्किंग ते फड़ो थयो उने वडो वधियो अला केतरा मानू मुआ उने उने जे रोकने जो उने का तदबीर करे ते भाई नडी नडी शैन ते जगह तंदा उने के पुलिस जो कमा तो उने के रोके नि शैन के उन्हें कौन था रोकन उ मामला बिगड़ी बिगड़ी तीस पा पलान थन था ये वा मामला तो साई का पुछ सही आईजी साहब मामलो भले किथे पहुंचो वजीर अजम साहब तो वजीर अला सिंध पुर उम्मीद है खत भी हाँ लिखी छो कुछ वही हाँ इल्ज़ाम तराशी इदा इन से भी इदारा कमजोर थे ना एस पी लेवल जो मानू पोलिटिसाइज कौ तो सूबन जो जो पा मिसाल दिनों तो केपीके में चार आई जी पंजाब में चार आई जी इस्लामाबाद में कॉल अटेंड न कई आई जी तब्दील इतने आई जी पूरी गवर्नमेंट के खिलाफ बयान तो दे सीएम के खिलाफ बयान तो दे चे तो केर भी हटाए को सके पर उनके खिलाफ वजीर आजम के कानूनी तरीके से चीफ मिनिस्टर जो चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे जो उन खत भी लिखा तो असेंगे आई जी तब्दील करे जो हमेशा उन डेडलाइन दिनी थी वे तो हाँ कहे हफ्ते में कहे सिर्फ वो माना यूज़ कर पॉलिटिकली पीटीआई कोशिश थी करे तो जी सिंध गवर्नमेंट के बदनाम किया वे सो जो तुम क्राइम अगर कोई भी थी तो मीडिया हो या आवाम हो आई जी के न कसूरवार कहता वो चवंदा सिंध गवर्नमेंट की नाइल तो वो माना एक प्लैनिंग ए साजिश के तहत वफाक जो सिंध गवर्नमेंट के बदनाम कर आई जी के यूज तो करे असा मतलब दुख की अड़ी गाल ऑफिसर वी एक्वी ग्रेड जो वो यूज तो थे वो माना एज अ पपेट एक यूज तो थे कैंजी बी गवर्नमेंट के बदनाम कर न हाँ ये थे जैसे आई जी साहब यो बयान दिनो तो मैं आसानी से नहीं जाने आला तो सईद गनी साहब इन्फॉर्मेशन उन्होंने चो यो जब्ता इखलाक जो भनकड़ी कई हाँ मीडिया से को भी ऑफिसर न तो अची सी तो ही जो एस एस पी रात का वी टीवी चैनल से वेठा बयान था जिनो तो ही उदा इल्ज़ाम हणन जन से खुद करप्शन का इल्ज़ाम लगा टेवी ऑफिसर आन तो उन्होंने खिलाफ भी तो जांच थे खपे मकाफा थे अमल जैसे आई जी पांजे जो आज सीनियर्स के खिलाफ मीडिया से अचे तो उनका पाँचा जूनियर्स भी उनके खिलाफ मीडिया से अचन तो अगर आईजी साहब इन सिंह के हथी वठन खपे या इन निंदा करन खपे इन के जो वो प्रमोट करन गुरजे सो जो इन सा इदारा भी तबाद थन इन सा एक जो सिस्टम दोस्त सा काफी खुश था नजर अचन कल खान के एसएसपी जो क्लान तो असा कम आसान हो थे खुश नता देन वो माना पीपल्स पार्टी के भी नते लड़ाए आइन पर मसलो या तो ये आईजी साहब अगर पान न करे या स्टार्ट तो वो एक शयो न थे ना उन के एसएसपी के यूज करे इम्तियाज शेख साहब जड़े एक मन सीनियर मानू ला गलत पेरियो कई वरी इतने सईद गनी है उनके भाल है दुनिया के खबर आ सईद गनी जो नेचर छा है उनको मन क्रिमिनल परे परे तक को ताल्लुक ना है सही। अच्छा आखिर में सही अवे कमेंट्स इन इन अड़न मामलों के हथी वठाण की बजाय इनके रोकण खपे जाहिर एस पी सुभा आई जी को भी अची वो एक एस एस पी लेवल जो मानू बटे एस एस पी अची वह कल का वी मीडिया में नजर पे अचे वो डायरेक्ट एकड़े इदार जो सरबराह उन वेठा इल्ज़ाम तराशी कन तो सूबा हुकूमत को उन्होंने ऑफिसर के खिलाफ भी जाहिर जांच करें उन्होंने इल्ज़ाम है या अड़न मामलों के किए रोकज जी उ गाल इदारा मजबूत थन पहली गाल
असां पहिरें बि शयूं नज़र आहियूं हिते त मां त वॾे अरसे ते क्राइम रिपोर्टिंग बि कई आहे त हिते हथापे बि थींदी आहे पाण यानी पुलिस अलकार अफ़सरान पाण वढंदा बि आहिनि वॾा मामला थींदा आहिनि अंदरि साज़िशूं बि थींदियूं आहिनि ऐं एस एच ओ कंहिंखे नाकाम करण लाइ हेड कॉन्स्टेबल तक जेके इनवॉल्व थींदा आहिनि इहे हिकिड़ो फितरी शयूं आहिनि पर ॻाल्हि आहे एज़ ए इदारो जीअं असां चऊं था इदारा असां वटि तबाह थी चुका आहिनि इदारनि खे मेंटेन न कयो वियो आहे इहा मां असां न आई जी या उन टीम खे न कंहिं ते इन क़िस्म जी तनक़ीद करणु चाहियां छो त हुकूमत या आई जी इहे सभु मिलाए करे टीम जो हिसो आहे जो हुकूमत जेके असां हुकुमरान चऊं था तव्हां मिली करे जेको आहे सो इहो सॼा मामला तय था कयो तंहिंजे करे इन ते मुहताज रहणु खपे हाणे इहो जेको आहे सो इहे मामला जेके आहिनि ज़ाहिर आहे त हुकूमत जूं कमज़ोरियूं ज़ाहिर आहे पुलिस वटि हूंदियूं पुलिस जूं कमज़ोरियूं हुकूमत हूंदियूं इहे इन्हनि खे इन ॻाल्हि ते थोरो मुहताज रहणु खपे तंहिंजे इहो नथो थिए तंहिंजे करे सभु बेबाक ॻाल्हाइनि बि था का कारवाई कंहिंजे वारा कोन थी थिए इहो मां सुञा थो ग़लति पैगाम थो ॾियां तमामु घणी महिरबानी अवांजी खुर्शीद भाई साहिबु मां टाइम ॾिनो डॉक्टर गुलाम अहमद तईम साहिबु अवांजी वरी महिरबानी मां टाइम ॾिनो नज़र उहा ई ॻाल्हि त इदारनि खे मज़बूत थियणु खपे ऐं ज़ाहिर आहे हिकिड़ा फ़र्द आहिनि उहे अॼु आहिनि सुभाणे न हूंदा उहिदनि ते हलिया वेंदा जीअं वज़ीर आज़म जो बि हिकिड़ो उहिदो आहे पर ॻाल्हि उहा ई आहे त इदारा मज़बूत थियणु खपनि माण्हुनि खे रिलीफ़ मिलणु खपे फ़िलहालु त जेका पी टी आई जी हुकूमत आहे माण्हुनि खे रिलीफ़ ॾियण जो उन्हनि प्रोग्राम इहो ठाहियो आहे जो उहो 2 अरब रुपया मंथली यूटिलिटी स्टोर्स खे ॾींदा हाणे केतिरनि माण्हुनि जी एक्सेस आहे यूटिलिटी स्टोर ताईं ईअं इहे 2 अरब रुपया प्रॉपर ख़र्चु थींदा या उहा ई ॻाल्हि जीअं ख़ुर्शी साहिबु ॿुधायो ऐं इहा ॻाल्हि कंहिंखां लिकल कोन्हे त यूटिलिटी स्टोर जो सामान आम दुकाननि ते बि विकिरो पियो थींदो आहे फ़िलहालु उन्हनि महांगाई जो ज़ाब्ते जो जेको फार्मूला आहे जेका उहा वे आउट उन्हनि इहो ठाहियो आहे ॾिसूं था जो केतिरो कामयाबु थिए थो या इहे 5 महीना जेके आहिनि गुज़रंदा उनखां पोइ सूरत हाल किथे वेंदी त पाण ईंदड़ ॾींहंनि में बि उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ईंदा इजाज़त अलाए निगेबानी